पहले तो मैं आपको धन्यवाद देना चाहूंगा कि जो जो बड़ा ही इंफॉर्मेटिव सेशन होते हैं जो आपके, तो बहुत सारी चीजें जो हमें नहीं पता थी, जो हमें पता होनी चाहिए हमारी जो हेल्दी लाइफ के लिए, वो हमें आपके द्वारा पता चल रही है, ताकि हम उसको अप्लाई करके अपनी लाइफ में खुद भी हेल्दी रह सकें और अपनी फैमिली को भी हेल्दी रख सकें। तो ये बहुत ही एक अच्छा सेशन होता है आपका, तो आई रियली अप्रिशिएट, एंड इसको मैं अपने लाइफ में अप्लाई करना चाहूँगा और डिसीज से जो है हेल्दी लाइफ में कन्वर्ट होना चाहूँगा। I have been trying to I was on my diet program for the last 2 months already ओके with somebody else. So one of my friends told me about you. I heard you and seems interesting. But please send me all the details of your advanced program so that we can just think where we are going wrong. 2 days were few things were really eye-opening. We never thought this could be these few things they can be go wrong. Like this only. So I'm really interested with that because I wanted to go. I wanted to know more about your advanced program so that we can just go ahead and start doing that. I'm taking care of my insulins, and now it is very much controlled. Thanks to you that you have provided me that diet chart, which I'm regularly following up, and that exercise and everything, which is just boosting up my things in a positive way. And last 2 days, so much energetic program means the way you talk, you explain, it's like, yes, it's so much energetic. Even just now you share your Facebook account, but I saw that a few weeks back when I get in touch with you. So I came to know, yes, how was you and how fit right now you are. So that is something which is encouraging us as well. Because being in a corporate and in last 1 year, actually, जब ऑफिस जाते हैं तो एटलीस्ट कुछ तो फिजिकल होता ही है, पर अभी क्या है ये सिचुएशन में फिजिकल तो हो रहा है पर उतना नहीं हो रहा है, तो दैट इज समथिंग विच इज ऑल्सो इम्पैक्टिंग अस। बट येस, वट एवर यू स्पीक इन लास्ट 2 डेज, वट एवर द आइडियाज यू गिव, इट्स जस्ट मीन समथिंग विच इज हेल्पफुल फॉर अस। So that is means great, great thing. Thanks a lot. Thank you. The program, the 2 days introduction was very good. It covered the important concepts which we did not know, like insulin resistance and inflammation. So those were the two important takeaways, and how we need to change our food habits as we age is another important learning, that as we age, the carbohydrates plays a less and less role. So that pretty much makes it clear as to how we need to progress with our food habits as we age. I think that was an important learning. मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगा, और एक रीजन है जो मैं आपके प्रोग्राम से जुड़ा हूँ। मेरा बेटा है 13 साल का, जिसको डायबिटीज टाइप 1 हुआ। अभी अप्रैल मंथ में मेरे को पता चला, और अभी वो इंसुलिन पर है। तो मैं चाहूंगा कि मतलब और जानकारी आप मेरे दे, या फिर आगे आपका जो भी सेशन होगा उसमें मतलब पार्टिसिपेट करूँगा और मेरे को और नॉलेज मिले इस बारे में। और मैं चाहूँगा कि आप मेरे को मतलब डाइट प्लान भी बताए, कैसे मतलब ओवरकम। I am Jyoti. Actually, I'm Komal's friend. I think Komal gave me your number. She got so much help health-wise, and she reduced the weight almost. So that's why I joined. Actually, I'm her friend. So I'm from basically Bangalore. Currently, I'm not working. I am an artist. Like related to health, you told us like related to oil, which oil we have to use, which oil is good, because previously we don't know anything. Mustard oil is good or ghee is good. Unknowingly, we are just using that refined oil and atta, use Ashirwad atta. So we got to know there's so much gluten, which is not good for health. And milk, you told, it's like poison. So it's very informative session. मैं तो आपसे जो रिवर्टिस प्रोग्राम से ही जुड़ा हूँ, और नेक्स्ट जो ये 3 डेज का प्रोग्राम था, इसके बारे में मैं जब रजिस्टर हुआ तो काफ़ी सारे इंफॉर्मेशन मुझे मिले, और इतने क्लियर मिले कि जो कुछ भ्रांतियाँ थी जो दूर हो गई, जो खास करके फूड हैबिट के बारे में, या जो भी हम ऑयल यूज़ कर रहे हैं, या जो भी सजेशन होता था। सबसे बड़ी बात है, जब आप किसी प्रॉब्लम को लेकर डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो सिर्फ मेडिसिन के ही बारे में बताते हैं। आप उनसे अगर
जैसा चर्चा करें तो वो या तो नाराज हो जाएंगे या फिर जो आपको टाइम नहीं देंगे। मैंने ये फील किया है एक दो बार, मैंने फील किया है जब मैं गया था कुछ प्रॉब्लम को लेकर के, तो बहुत सारे इंफॉर्मेशन अपडेट हुए हैं जो थोड़े बहुत कहीं ना कहीं हम लिख एक तरीके से लैकिंग था पोर्शन, वो अब अपडेट है। और जब से मैं जुड़ा हूँ मैंने जो भी टेस्ट कराए थे या जो आपके राइट जो मैं फॉलो कर रहा हूँ उसका मुझे बहुत ही शानदार मेरे बॉडी पे इम्पैक्ट जस्ट हमको लगता है 10 डेज में ही हमको देखने को मिल गया। तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे और मैं कोशिश करूँगा कि आपके जो भी प्रोग्राम हो नेक्स्ट उसमें मैं पार्टिसिपेट करूँ और भी चीज़ों को हम लोग जान पाए उसके माध्यम से। धन्यवाद सर। सर विनीता शर्मा हियर, वन मोर क्लाइंट फ्रॉम कोमल शर्मा। एक्चुअली उसका ड्राफ्ट देख के वी वर वेरी इम्प्रेस्ड एंड आई माई सेल्फ लाइक पिछले 12 साल से आई एम सफरिंग फ्रॉम थायराइड, मैं थायराइड पेशेंट हूँ, तो बहुत कोशिश करती हूँ कुछ हो नहीं पा रहा है, देन शी सजेस्टेड कि तुम ये ट्राई करो इट विल हेल्प यू। तो व्हेन आई बहुत अच्छा लगा, काफी जनों को देते हैं जो डाइटिंग करते हैं वेट लूज बहुत जन करते हैं बट वो एनर्जी लेवल नहीं रहता है उनमें, बट व्हेन आई सॉ हर व्हेन आई लाइक उसने बताया कि आई एम लाइक मैं ऐसा ऐसा फॉलो कर रही हूँ एंड फीलिंग रियली गुड, तब मुझे थोड़ा क्लिक हुआ कि व्हाई नॉट वी शुड जॉइन, एंड वेरी ऑब्वियस बहुत सही है जिस तरह से आप समझाते हैं, इतना डीपली हम शायद सोच भी नहीं सकते तक हम लोग के जीवन हमारे बॉडी पे इतना असर करती है, एंड आई एम रियली वेरी हैप्पी दैट आई जॉइंड दिस और आगे के प्रोग्राम्स में भी जरूर पार्टिसिपेट करना चाहूंगी सर। काफी अच्छा है एंड इट वाज वेरी साइंटिफिक अभी तक जो भी चीजें आपने बताया, क्योंकि हम लोग वैसे भी ऑफलाइन काफी चीजें डिस्कशन करते रहते थे बट यहाँ काफी स्ट्रक्चर्ड वे में चीजें पता चली, कई सारी चीजें जो वर्ड्स केवल सुना था इधर उधर वो क्लैरिफाई हुआ कि फॉर एग्जाम्पल जो लोग बोलते थे कि कच्ची घनी खाना चाहिए रिफाइंड के कंपैरिजन में बेटर है, या इवन बहुत ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, कई लोग बोलते हैं मिल्क पीना चाहिए कई लोग बोलते हैं मिल्क नहीं पीना चाहिए, तो अभी जैसे कोविड टाइम में बहुत लोगों की हैबिट हो गई ऑलमोस्ट डेली हल्दी वाला दूध पीने का, तो वो कंफ्यूजन हमेशा रहता है। इवन बहुत सारे डॉक्टर्स बोलते हैं कि आप डेली एक ग्लास मिल्क पियो, वैसे ये इंसुलिन रेजिस्टेंस कोलेस्ट्रॉल इन सबके बारे में काफी अच्छा रहा आपका नॉलेज सेशन। थैंक यू